जापान में लकड़ी का घर बनाने की इस निंजा टेक्निक को देखकर मेरी आत्मा को सुकून मिल रहा है। इस टेक्निक को सशीमोनो कहते हैं, जिसमें लकड़ी को जोड़ने के लिए किसी भी लोहे की कील या फिर फेविकॉल का इस्तेमाल नहीं किया जाता, बल्कि लकड़ी में ग्रूव्स खांचे बनाए जाते हैं और एक दूसरे में ठूस दिए जाते हैं आराम से। इस टेक्निक से बना फर्नीचर 100 सालों तक भी ठीक रहता है और कुछ खराब होने पर जॉइंट से वापस निकालकर आराम से चेंज हो जाता है। इसे बनाने में बहुत बारीकी, मेहनत और टाइम लगता है। हटा फिर कील मार दे, इतनी टेंशन मत पाल।